Hello everyone, today we are going to start elasticity of demand. Elasticity means relative change in economics. Okay, we have already covered law of demand. So it is based on law of demand. Law of demand comes under cardinal utility, which was given by Marshall. Okay, his full name is Alfred Marshall. Now the term elasticity of demand is also given by Marshall. So the whole concept of elasticity of demand depends on law of demand. What happens in law of demand? In law of demand, there is inverse relationship between price and quantity demanded. This also I have covered. It is always quantity demanded. It is not demand. Okay, so there is inverse relationship between price and quantity demanded. That means in what quantity the demand is there for a particular commodity. Second is Paribus. In the last video, I have covered this one also. Okay. So, ceteris paribus means other things remaining constant. That means income of the consumer or the relative change in price. All those factors, all those determinants of demand are fixed in the law of demand. And therefore, this inverse relationship works. Let us come towards the main point, that is elasticity of demand. Elasticity of demand can be defined as the responsiveness of quantity demanded to the change in price, or you can write as proportionate change in demand, in quantity demanded to the proportionate change in price. Here we will write ratio of, then that will be more clear, and here we will write degree of. Okay, do not get afraid of these words, degree, responsiveness, proportionate change. You know, this will be very easy in this video. Degree of responsiveness means in what terms, in what quantity, and in what relative numbers the quantity demanded changes in response to change in price. Means if price changes a little bit, how much the quantity demand is changing. Similarly, it is the ratio of proportionate change in quantity demanded to the proportionate change in price. It is same. Okay, it also shows the relative change in quantity demanded divided by relative change in price. I will write it mathematically, then it will be very obvious to you and it will be very clear for you. Do not get afraid of these heavy terms. Never. Economics will be very easy for you, especially elasticity of demand. Okay, now elasticity of demand can be abbreviated as this. Okay, elasticity of demand is, what have we read? The proportionate change in quantity. What is proportionate change? Suppose we write quantity demanded as Q. Okay, suppose the quantity demanded has changed. So how do we denote that? We denote that as delta Q. Okay, remember in the last few videos, I'll give you the link in the description box. I have told you what is the difference between delta
this delta, okay, rate of change, all of that has been described in that. Okay, so change in quantity demanded is denoted by this. Similarly, what happens to price? For price, we will write P. Okay, this price, for price, we will write this. For change in price also, we can use delta P. Now, how do we know what is proportionate change in quantity demanded? So, we write proportionate. What is proportionate, by the way? Proportionate means in what ratio? Ratio is always in terms of P by Q. Okay? In mathematics, you would have learned this. It is always in terms of P by Q. There is a denominator and there is a numerator. So, proportionate change can be, for quantity demanded, can be written as delta Q by Q. This is how do we get how much change is there in relation to Q. Okay, so this is the one portion divided by proportionate change in price. So this will be delta P by P. Okay, as we have taken P and P. ठीक है, so this is the proportionate change. एकदम भी घबराना नहीं है, this is very easy. Just trust me on that, it is very easy. Elasticity जो है वो Marshall, Alfred Marshall करके एक economist है, वो बहुत famous है. उन्होंने law of demand दिया था और उसके बाद elasticity of demand दिया था. Elasticity of demand का मतलब होता है कि किस ratio में हमारा quantity demanded change होता है, जब भी price change होता है. You remember when I told you, if you are following me, मैंने आपको ये भी बताया था कि कभी भी सपोज कोई डिनोमिनेटर है और कोई न्यूमेरेटर है, ठीक है, हमेशा ये वाला जो होगा ये होगा कॉज और ये होगा इफेक्ट. तो कभी भी डिनोमिनेटर चेंज होगा तो उसके चलते जो है इसको चेंज होना ही पड़ेगा. ये थ्रू आउट कहीं पे भी किसी भी सब्जेक्ट में एप्लीकेबल है, ठीक है. So, ये सारे रूल्स को देखने के लिए आप मेरे वो सारे वीडियो जरूर देखें, आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होंगे, ठीक है. चलो, नाउ प्रोपोर्शनेट, आई वॉज टॉकिंग अबाउट प्रोपोर्शनेट चेंज. प्रोपोर्शनेट चेंज में क्या होता है कि हम एक प्रोपोर्शन में देखते हैं कि भाई क्यों हमारा क्वांटिटी डिमांडेड है, कितना चेंज हुआ, तो किस रेशियो में हम देखेंगे, वो पहले कितना था और बाद में कितना होगा उसके रेशियो में देखेंगे. तो ये हो गया ओरिजिनल क्वांटिटी और ये हो गया चेंज्ड क्वांटिटी, और इस रेशियो को हम कहेंगे प्रोपोर्शनेट चेंज. इसी तरीके से प्राइस के भी टर्म्स में यही होगा. ये हमारा जो है वो ओरिजिनल प्राइस था, यानी पहले क्या था, और ये बाद वाला प्राइस है, ठीक है. इन दोनों को जब हम डिवाइड करते हैं तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है, ठीक है, तभी वैसे हम निकालते हैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. एक छोटा सा यहीं से हम डेराइव कर सकते हैं इसको कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है, अगर हम कह रहे हैं कि डेल्टा क्यू बाय क्यू डिवाइडेड बाय डेल्टा पी बाय पी. अच्छा, ये वाला नीचे क्यों है और ये ऊपर क्यों है, क्वांटिटी डिमांडेड ऊपर क्यों है और प्राइस नीचे क्यों है, वो इसीलिए है क्योंकि प्राइस कॉज है और ये इफेक्ट है. प्राइस चेंज होने की वजह से ही डिमांड में अंतर आता है ना, इसलिए हमेशा हम क्या करते हैं, पहले कॉज लिखते हैं. देयर इज एन इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी, तो कॉज हम पहले लिखते हैं फिर बाद में इफेक्ट लिखते हैं, इसीलिए ये वाला नीचे है. चलो, इसको मैथमेटिकली अगर ऐसे लिखा जाए, बाई क्यू डिवाइडेड बाई डेल्टा पी बाई पी, तो क्या होगा, ये वाला ऊपर चला जाएगा पोर्शन, ठीक है. तो इसको कैसे लिख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में, डेल्टा क्यू बाई क्यू इंटू ये वाला ऊपर चला जाएगा तो पी बाई क्यू, ठीक है. अब हम क्या करेंगे इसको अच्छे से दिखने के लिए, डेल्टा पी, सॉरी, तो इसको अच्छे से देखने के लिए अब हम क्या करेंगे, डेल्टा वाला जो पोर्शन है ना उसको एक तरफ कर देते हैं और ये पी बाई क्यू जो है वो एक तरफ कर देते हैं. तो ये कैसा दिखेगा,
ये अब देखिएगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज इक्वल टू पी बाय क्यू इनटू डेल्टा क्यू बाय डेल्टा पी। अपने बुक्स में देखा होगा, यही फॉर्मूला है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का। बहुत सिंपल है, अगर आपको डेफिनेशन याद है तो ये फॉर्मूला बिल्कुल याद हो जाएगा, बिल्कुल आसान है। इसी तरीके से आप डिराइव कर सकते हैं और याद कर सकते हैं। हमेशा याद रखना पी और क्यू ऐसे लिखाएगा और बगल में होगा डेल्टा क्यू बाय डेल्टा पी। ठीक है, इसका एक फटाफट से एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि ये और क्लियर हो जाए आपको, फिर हम देखेंगे इनके और भी सिचुएशंस। लेट्स से पी और क्यू डी, प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड। बहुत इजी सा एग्जाम्पल लेंगे हम लोग, ठीक है, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। पहले जो पी वन लिखते हैं यहाँ पे और ये पी टू, ये क्यू वन और ये क्यू टू। ठीक है, तो ये हो गया, पहले दस रुपए थे, किसी भी चीज का दाम रख लेते हैं, चॉकलेट का दाम रख लेते हैं, ठीक है, वो 10 रुपए का है। फिर वो क्या होगा, घट के 5 रुपया हो गया। हम पहले 5 क्वांटिटी डिमांड कर रहे थे, यानी 5 चॉकलेट डिमांड कर रहे थे जब उसका दाम 10 रुपए। रिमेम्बर एवरीथिंग इज कॉन्स्टेंट, प्राइस को छोड़ के और डिमांड को छोड़ के बाकी सारी चीजें जो है वो कॉन्स्टेंट है, यानी हमारा इनकम भी कॉन्स्टेंट है। तो हमारे पास सिर्फ 50 रुपए ही है, तो अब क्या होगा, इसका दाम अगर आधा हो जाएगा तो हम 50 रुपए में इससे ज्यादा खरीद पाएंगे। कितना ज्यादा खरीद पाएंगे, हम 10 खरीद पाएंगे। रिमेम्बर प्राइस इंटू क्वांटिटी इज इक्वल टू टोटल एक्सपेंडिचर, जितना हमें खर्च करना है टोटल मनी। तो प्राइस इंटू क्वांटिटी इज इक्वल टू 50, और यहाँ पे भी 50 है इस केस में भी, पहले और बाद में, क्योंकि हमारा इनकम जो है वो सेम रहेगा। अच्छा, अब इसको हम जो है पहले पी वन माइनस पी टू करेंगे, पी टू माइनस पी वन करेंगे सॉरी, तो हमारा आ जाएगा डेल्टा पी। कितना हमारा डेल्टा पी, 5 माइनस 10 क्या हो गया, -5। अब बोलोगे मैडम ये तो माइनस में आ रहा है। जी हाँ, क्योंकि ये घट रहा है इसीलिए माइनस में ही आएगा। ठीक है, फिर हम डेल्टा क्यू निकालते हैं। डेल्टा क्यू कैसे निकलेगा, उसी तरह से क्यू टू माइनस क्यू वन, तो क्या हो गया 10 माइनस 5, ये कितना हो गया 5। इजी, वेरी इजी। ठीक है, माइनस से बिल्कुल घबराना नहीं है। चलो फिर यहां देख लेते हैं, अब हम इनको जो है यहां पे डालेंगे। अब आप पूछोगे इसमें P और Q कौन सा वाला डलेगा, आप बताओ कौन सा वाला डलेगा। ये हमेशा जो है वो इनिशियल क्वांटिटी ही डलेगा दोनों में। तो इनिशियल क्वांटिटी हमारा क्या है, पी वन क्या है हमारा 10, ठीक है, क्यू वन क्या है हमारा 5, मल्टीप्लाई हमने क्या निकाला डेल्टा क्यू 5 निकाला, ठीक है, और डेल्टा पी कितना निकाला -5 निकाला, यानी यहाँ पे माइनस आ जाएगा -5। चलो कटन कुटी करते हैं इसको, ये कटेगा -2 क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन है। तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो हमारा -2 हो गया। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होता है वो हमेशा ही माइनस में होता है, क्योंकि इन दोनों के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है। अगर ये बढ़ता होता तो ये घटता, और ये घटेगा तो ये बढ़ेगा, तो कोई ना एक कोई तो एक माइनस में आएगा ही। ठीक है, इस केस में क्या हो रहा था, ये घट रहा था इसलिए ये माइनस में है। इनकेस क्वांटिटी जो था वो यहां पर हम 10 कर दें और यहां पे 5 कर दें और इसको जस्ट उल्टा कर दें, तो क्या होगा, यहाँ पे -5 होगा, क्यू टू माइनस क्यू वन होता है ना, ये वाला क्यू टू माइनस क्यू वन होता है डेल्टा क्यू। ठीक है, तो इसलिए हमेशा क्या होता है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज ऑलवेज नेगेटिव। बट देन इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड एंड बेटर हैविंग बेटर अंडरस्टैंडिंग, इसको मैग्नीट्यूड के अंदर दिया जाता है। मैथमेटिक्स में क्या होता है, ये इस तरह का बार लगाते हैं जिससे कि माइनस हो या प्लस हो उसको इग्नोर किया जाता है, उसको हम मानते नहीं है, माइनस ही रहता है यहाँ पर हम इसको मानते नहीं है। इसीलिए आप लिखो या ना लिखो, ये अंडरस्टूड है कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होगा वो नेगेटिव में ही होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, प्लीज डू कमेंट। जैसे अमित ने कमेंट करके मुझे बताया कि मुझे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का इंट्रोडक्शन बताइए और उसका फीचर्स बताइए, तो इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल टेल द फीचर्स ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, जितना भी सिचुएशंस है और फिर परसेंटेज इलास्टिसिटी और उनके जितने भी टाइप्स हैं वो बताऊंगी। प्लीज डू कमेंट,
Like and subscribe my channel in order to understand more economics in more detail. Thank you.